एक दिन उल्लू धूप में बैठा था। गर्मी से उसके पर भीग गए थे। उसने आसमान की तरफ देखा और बोला, काश एक बादल आ जाए, सिर्फ मेरे लिए। अचानक एक छोटा बादल आया और सीधा उल्लू के ऊपर रख गया। बादल ने उल्लू को साया दिया, ठंडी हवा दी और एक छतरी भी तान दी। उल्लू खुश होकर बोला, वाह, मजा आ गया। मगर अचानक बादल को छेंक आ गई, छतरी उड़ी और बारिश जोर से बरसने लगी। उल्लू भीग गया, फिसल कर कीचड़ में गिर गया। नर्स आई और बोली, ये सब इसलिए हुआ क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।